अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एआर इलेक्ट्रॉनिक एंड रिपेयरिंग लैब में मैं फिर से आपको वेलकम करता हूं। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक डेकोरेशन लाइट बना के दिखाऊंगा जो कि बहुत ही खूबसूरत लगती है। तो दोस्तों, उसके लिए हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वो आपको मैं बताऊंगा। एक अदर डिस्क, 3.7 वोल्ट 2 एम्पेयर की बैटरी, सुई और ये कैंडल है, लेटर और 50 एलडी है मल्टी और एक पनकार है। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। पहले मैं पनकार की मदद से इसके ऊपर गोल दायरा लगा लूँगा जहाँ जहाँ मैंने एलईडी लगानी है। दोस्तों, बिल्कुल सेंटर में रख के इसके ऊपर निशान लगा लेते हैं। तो दोस्तों, अब हम एक कैंडल की मदद से इसके ऊपर सुराख करेंगे। तो चलिए दोस्तों, कैंडल को ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों, हमने इसमें सुराख करके इसको अच्छी तरह से साफ कर लिया है। अब इसमें मल्टी एलईडी लगाएंगे। तो मल्टी एलईडी को इसमें लगाते हुए एक बात का ध्यान रखना होगा कि इसका प्लस माइनस देख के लगाना है ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो। तो एलईडी के मैं प्लस को रखूँगा अपने दाएं जानब और इसके माइनस को रखूँगा मैं अपने बाएं जानब। तो दोस्तों, इसकी जो बड़ी टांग है ये देखें, ये जो है ये प्लस की है। तो इसको मैं दाएं हाथ करके इस तरह लगाऊंगा इसमें। दोस्तों, इसी तरह नीचे वाली तो इसी तरह हम इस सारी डिस्क के ऊपर एलईडी को लगा देंगे। तो दोस्तों, मल्टी एलईडी को डिस्क पर मैंने मुकम्मल तौर पर लगा दिया है। तो तकरीबन इसके ऊपर 50 एलईडी लगी हुई है। तो दोस्तों, अब मैं इनके प्लस और माइनस पॉइंट जो हैं उनको आपस में ज्वाइन कर दूंगा। तो दोस्तों, ऊपर वाले और नीचे वाले प्लस में और ऊपर वाले नीचे वाले माइनस में जोड़ दूंगा। दोस्तों, जिस तरह मैंने एलईडी के प्लस पॉइंट को आपस में ज्वाइन करके बाहर की तरफ निकाल लिया है, इस तरह एलईडी के माइनस को भी ज्वाइन करके अंदर की तरफ मैं कर देता हूँ ताकि बात की आसानी रहे कि प्लस पॉइंट से और माइनस पॉइंट से आपस में ज्वाइन करने में मुझको टेंशन आए। तो दोस्तों, एलईडी के जो प्लस पॉइंट है उनको मैंने बाहर की तरफ रख के आपस में ज्वाइन कर दिया है। जो माइनस पॉइंट है उनको मैंने अंदर की तरफ ज्वाइन कर दिया है। तो अब इनको मैं
चाबी के इस्तेमाल से इन सब को सोल्ड कर देते हैं, इनके प्लस को और इनके माइनस को। तो दोस्तों सोल्डिंग करते हुए एक बात का ध्यान रखना है कि हमारा जो प्लस है वो माइनस के साथ अटैच ना हो जाए। तो दोस्तों हमने एलईडी को मुकम्मल पर डिस्क पर लगा दिया है। तो हमने इसके